अरे पापा इस टंकी को आराम से उतारना, कहीं ये टूट ना जाए। अरे क्या पापा तुमने तो इसे तोड़ दिया, आपको बिल्कुल भी अकल नहीं है क्या? अरे बेटा कल्लू पता नहीं ये कैसे टूट गई। रुको इस बार मैं ऐसा जुगाड़ लगाऊंगा कि ये अच्छी तरीके से नीचे उतर जाएगी। देखो बेटा मेरा जुगाड़। अरे बेटा ये जुगाड़ भी फेल होगा। चलो कहीं और काम ढूंढते हैं, वरना ये मालिक हमको पीट पीट कर भरता बना देगा। अरे पापा लाओ मुझे ईंट पकड़ा दो। अरे ये क्या पापा आप दीवार में से ईंटों को क्यों उखाड़ रहे हैं? आपका दिमाग तो खराब नहीं होगा क्या? चलो कोई बात नहीं पापा, मसाला लेकर आओ। अरे क्या पापा आप मेरे मुंह पर मसाला क्यों मार रहे हो? आप बेवकूफ हो क्या? इसी बात पर पापा वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब के लिए बोल दो।